ग्रेट युवा वेल्डिंग एक्सपर्ट का छत्तीसगढ़ में पहला सर्विस सेंटर रायपुर में खुल गया। इस मौके पर कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर मनोज तनेजा ने कहा कि छत्तीसगढ़ में करीब 10,000 ग्राहक हैं जिनकी सर्विस में आने वाली किसी भी तरह की समस्या को 24 घंटे में निराकरण हो जाएगा। सर्विस सेंटर में सभी स्पेयर पार्ट्स उपलब्ध होंगे। सर्विस सेंटर के आगाज के मौके पर कंपनी के सीईओ मयान तनेजा, वाइस प्रेसिडेंट प्रदीप जैन और रीजनल जनरल मैनेजर आर.के. शर्मा समेत कई मौजूद रहे। जो यूज करे ग्रेट युवा वेल्डिंग मशीन वो सारे गुड मैन, बाकी सारे